अगर आपको बार बार खांसी हो रही है, गले में खुरक हो रही है, तो उसके लिए अद्भुत आयुर्वेदिक नुक्ता फार्मूला। आपने क्या करना है, शहद लेना है 200 ग्राम और उसमें 200 ग्राम ही आपने नींबू का रस मिला लेना है और बड़ी इलायची आपने 10 ग्राम बीच में डाल लेनी है और 10 ग्राम ही आपने उसमें काली मिर्च डाल लेनी है, पीस कर डालनी है। तो सभी का जोग बनाकर आपने कांच के बर्तन में भर लेना है। खाने के बाद 2-2 चम्मच या सीधा आप इस जोग को खाने के साथ भी ले सकते हैं। इसमें स्वादिष्ट बनता है, खट्टा मीठा बनता है, तो आपका खाना भी स्वाद हो जाएगा। जब भी आप खांसी उठे, गले में खुरक होए या छाती भारी हो, तो आप जे 3-3 या 2-2 चम्मच सीधे आपने लेना है, तो आपको जे आपकी खांसी को जे तंतकाल ठीक कर